तो आज हम नोएडा के एक नए काफी चर्चित लग्जरी प्रोजेक्ट गोदरेज आर्डन की पड़ताल कर रहे हैं। हमारे सामने इसका ऑफिशियल वेब पेज है जो मतलब बड़े बड़े वादे कर रहा है। तो मकसद यही है कि समझें कि इन वादों के पीछे असलियत क्या है। बिल्कुल। और इसका जो पहला हुक है वो बड़ा दिलचस्प है, प्रकृति से प्रेरित जीवन। हाँ, नेचर इंस्पायर्ड लिविंग। आज के टाइम में मतलब जब लोग कंक्रीट के जंगलों से परेशान हैं, तो ये लाइन अपने आप में एक बहुत बड़ा सेलिंग पॉइंट है। सही बात है। और इसी पर आते हैं। वेब पेज पर लश लैंडस्केप्ड एकर्स पर काफी जोर है। अगर आंकड़ों में देखें तो कुल 9.5 एकड़ की जमीन है ना? हाँ, और इसमें से भी 3 एकड़ का ग्रीन बेल्ट तो प्रोजेक्ट के अंदर ही है। अच्छा। और सिर्फ इतना ही नहीं, प्रोजेक्ट के चारों तरफ मतलब 4 साइड ओपन प्लॉट होने की वजह से 10 एकड़ का और ग्रीन बेल्ट है। अरे वाह। पर वेब पेज पर कुछ खास शब्दों का इस्तेमाल हुआ है, जैसे ज्योमेट्रिक लैंडस्केपिंग और फ्लोरल सैंक्चुरी। इसका क्या मतलब समझे? देखिए, इसका मतलब है कि ये कोई आम पार्क नहीं होगा। ज्योमेट्रिक लैंडस्केपिंग मतलब एक बहुत ही करीने से डिजाइन की गई हरियाली। ओके। ये एक तरह से मैन मेड नेचर का अनुभव देने की कोशिश है। सोचा समझा डिजाइन है। ये शांति और हरियाली का वादा तो बहुत आकर्षक है। लेकिन क्या ये शहर की भागदौड़ से एकदम कटा हुआ है? मतलब लोकेशन सिग्मा 3 ग्रेटर नोएडा में है। नहीं नहीं, असल में कनेक्टिविटी ही इसका दूसरा सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है। अच्छा, कैसे? ये 3 बड़े एक्सप्रेसवे से सीधे जुड़ा है। 3? कौन कौन से? यमुना एक्सप्रेसवे, नोएडा ग्रेटर नोएडा एक्सप्रेसवे और ईस्टर्न एलिफेरल एक्सप्रेसवे। ओके, तो दिल्ली, गुरुग्राम, एनसीआर आना जाना सब आसान। बिल्कुल। और जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी तो है। ओ हाँ, वो कितनी दूर है यहाँ से? बस 40 मिनट ऐसा बताते हैं। वाह, मतलब लोकेशन तो बेहतरीन लग रही है। लेकिन इस बेहतरीन लोकेशन पर घर के लिए जेब कितनी ढीली करनी पड़ेगी और इंतजार कितना? हाँ, यहीं पर इस प्रोजेक्ट की यूं कहिए असली कहानी छिपी है। बताइए। जो 2 BHK है, लगभग 1375 स्क्वायर फीट का, उसकी शुरुआती कीमत ही 2.3 करोड़ रुपए रखी है। 2.3 करोड़। और इसमें दूसरे चार्जेस तो अलग होंगे। हाँ, वो सब अलग हैं। पर इससे भी बड़ी बात है पोजेशन की तारीख। क्या है वो? मई 2030। क्या 2030? मतलब आज से लगभग 6 साल बाद। जी, ये बहुत लंबा इंतजार है। तो फिर ये टारगेट किसे कर रहे हैं? बिल्कुल। इससे साफ है कि वो आज घर ढूंढने वालों को नहीं, बल्कि उन इन्वेस्टर्स को टारगेट कर रहे हैं जो नोएडा के भविष्य पर एक बड़ा दांव लगाना चाहते हैं। अच्छा, तो ये एक लॉन्ग टर्म वेल्थ क्रिएशन प्लान है। एग्जैक्टली। आप आज एक वादा खरीद रहे हैं इस उम्मीद में कि 2030 तक इस इलाके की कीमत और बढ़ जाएगी। ये दिलचस्प है। वेब पेज पर भी देखें तो संपर्क करने के कई तरीके दिए हैं। विजिट शेड्यूल करें, व्हाट्सएप, कॉल। और आपने नोटिस किया, भारत के साथ साथ यूएसए के लिए एक अलग फोन नंबर भी है। हाँ, मैंने देखा। ये एक सोची समझी रणनीति है। नोएडा के लग्जरी मार्केट में एनआरआई निवेश एक बहुत बड़ा फैक्टर है। सही बात है। यूएसए का अलग नंबर, मतलब वो सीधे उन खरीदारों को आकर्षित कर रहे हैं जो डॉलर में कमाते हैं। उनके लिए शायद 2-3 करोड़ और 6 साल का इंतजार उतना बड़ा मुद्दा न हो। तो कुल मिला के गोदरेज आर्डन सिर्फ ईंट और सीमेंट का ढांचा नहीं बेच रहा। नहीं, ये भविष्य का एक सपना बेच रहा है। एक ऐसा सपना जिसमें शहर की सारी सुविधाएं हैं पर साथ ही प्रकृति का सुकून भी है। सही कहा। ये प्रोजेक्ट इसी आइडिया पर टिका है कि असली लग्जरी अब बड़े घर या फैंसी फिटिंग्स नहीं, बल्कि खुली हवा, हरियाली और शांति है। और वो भी शहर के बीचों बीच। बिल्कुल। 2030 की डेडलाइन के साथ ये एक धैर्य का सौदा है। एक बात और, इस प्रोजेक्ट का नाम आर्डन है, जो शेक्सपियर के एक नाटक में एक जंगल का नाम था। एक ऐसी जगह जहां लोग शहर की परेशानियों से दूर सुकून पाते थे। काफी गहरा करेक्शन है। तो सोचने वाली बात यह है कि क्या आज के दौर की सबसे बड़ी लग्जरी यही बन गई है? अपने लिए एक निजी मॉडर्न जंगल खरीदने का वादा।